ये है माँ काली घाट का मंदिर है। अजीरमा पहुंचने वाले हैं हम। मेन सिलफिली हम लोग पहुंच गए हैं। सिलफिली का मेन मार्केट यही है। यहीं पर सब्जी का मंडी लगता है राइट साइड में, यहाँ से रास्ता काटता है इसलिए सब्जी मंडी यहीं लगता है। और आगे में सिलफिली का फेमस पिलखा चीर, ये है फेमस यहाँ सिलफिली का पिलखा चीर। यहाँ भी घूमने के लिए एक अच्छा जगह है सिलफिली में, आप यहाँ घूमने के लिए आ सकते हैं। ये है विश्रामपुर का बस स्टैंड, यहाँ मंदिर भी है। और एक कुमेली घाट का पहुंच चुके हैं चौक, यहीं से कुमेली घाट के लिए कटना है। आगे जाकर सूरजपुर के लिए रोड, और यहाँ से कुमेली का रास्ता है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम लोग आए हैं कुमेली घाट। कुमेली घाट पिकनिक स्पॉट के में काफ़ी फेमस है। बीच में जो रास्ता है वही कुमेली घाट का। हम लोग जिस रोड से आए हैं वो रोड है विश्रामपुर वाला, और ये रोड गया है एक और रामानुज नगर वाला। तो चलिए चलते हैं कुमेली घाट की ओर, ये वाला रोड, चलिए चलते हैं। तो हम लोग कुमेली घाट पहुँच चुके हैं, और यहाँ पर अभी काफ़ी लोग पिकनिक पर आए हुए हैं। गाड़ी बहुत सारी खड़े हुए हैं। तो हम लोग भी जा रहे हैं घाट, कुमेली घाट की ओर। और यहाँ पर दुकान भी लगे हैं, आप कुछ खाने पीने के ले सकते हैं अपने सुविधा अनुसार। तो हम लोग अभी एक कुमेली घाट के वाटरफॉल, ये कुमेली घाट का वाटरफॉल, ये देखिए भैया। तो हम लोग अभी कुमेली घाट के नीचे उतरे हुए हैं, पहाड़ से पूरा इधर से पूरा नीचे। पीछे में कुमेली घाट, कुमेली वाटरफॉल। यहाँ पिकनिक के लिए बहुत सारे लोग आए हैं, यहाँ पे नहा भी सकते हैं। तो हम लोग ये कुमेली घाट के वॉच टावर में जा रहे हैं। कुमेली घाट का ये वॉच टावर काफ़ी ऊंचा वॉच टावर है। जहाँ चारों ओर एकदम मस्त नज़ारा दिखाई देता है। दिखाते हैं कुमेली घाट, और कुमेली घाट वाटरफॉल। और यहाँ पर आज काफ़ी लोग पिकनिक बनाने हुए हैं। और एक मंदिर भी है, शिव जी का मंदिर है वहाँ पर, नीचे इधर। तो आज की वीडियो बस इतना है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल सब्सक्राइब जरूर।